अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अदील कश्मीरी यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको सैर करवाऊंगा आज़ाद कश्मीर रेडियो और FM 101.4 मीरपुर के रेडियो स्टेशन की। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरे आज़ाद कश्मीर रेडियो स्टेशन और इसके स्टूडियो की सैर करवाऊंगा। और इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि 24 सितंबर के हौलनाक ज़लज़ले में अपनी बिल्डिंग मुतासर होने के बावजूद आज़ाद कश्मीर रेडियो और FM 101.4 मीरपुर किस तरह सामीन तक अपनी आवाज़ पहुंचा रहा है। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़ीद इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। बहुत शुक्रिया। यह है FM 101.4 मीरपुर और आज़ाद कश्मीर रेडियो की बिल्डिंग, जो 24 सितंबर 2019 के खौफनाक ज़लज़ले में बहुत मुतासर हुई। तो अब इसके अंदर जाना किसी ख़तरे से कम नहीं है, क्योंकि ये अब काबिले इस्तेमाल नहीं रही। Why?
कश्मीर रेडियो के खूबसूरत फूल और दरख्त जो इस रेडियो स्टेशन की खूबसूरती में इजाफा करते हैं। मुतासर होने के बाद रेडियो की इंतज़ामिया ने अपनी नशियात बिला तअत्तुल सामीन तक पहुंचाने के लिए अपने स्टूडियोज एक कंटेनर में मुंतकिल कर दिए हैं। ड्यूटी रूम की तरफ लेकर चलते हैं, जहां पर ड्यूटी ऑफिसर अपना काम सर अंजाम देते हैं। आज़ाद कश्मीर रेडियो, मीडियम वेव और FM 101.4 मीरपुर के स्टूडियोज की सैर करवाता हूँ। तो आइए देखते हैं। यह है आज़ाद कश्मीर रेडियो और मीडियम वेव का स्टूडियो, जहाँ से मुख्तलिफ आरजेस अपनी आवाज़ सामीन तक पहुँचाते हैं। यह है आज़ाद कश्मीर रेडियो मीडियम वेव का कंट्रोलर रूम, जहां से मीडियम वेव के मुख्तलिफ प्रोग्राम को कंट्रोल किया जाता है।